अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है जी? उम्मीद है सब दोस्त ठीक होंगे। तो आज घोड़े को थोड़ी मिट्टी मरवानी है। बड़े दिन हो गए मिट्टी में नहीं लेके गए से। तो आज इसको लेके जाना है। चेक करते हैं जी क्या पोजीशन है। तो अभी मस्ती तो बहुत ज्यादा कर रहा है, क्योंकि 3-4 दिन के बाद बाहर लेके गए। चेक करें, माशाल्लाह मिट्टी को देख के कितना खुश हो रहा है। अभी मिट्टी थोड़ी गीली है, कल थोड़ी सी बारिश हुई है, तो अब्बू जी बोल रहे थे खैर है, कोई मसला नहीं है, चलो थोड़ा फ्रेश हो जाएगा। एक साइड पे ही बैठा है, दूसरी साइड पे नहीं बैठा है। फिर इसने खेलना शुरू कर दिया है। फ्रेश हो गया ऐसे ही माशाल्लाह से। खुद को बचाना भी पड़ता है, बचना भी पड़ता है, क्योंकि इसको का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि बच्चा है। ठीक है, अभी ये 4 दांत नहीं लगा है। ये इसने चक्री काटना शुरू कर दिया खुद ही, मस्ती की वजह से। मैंने तो नहीं बोला, खुद ही जो है ना जिसने चक्री काटना शुरू कर दी है। अभी मैंने बस करवा दी है। मस्ती कर रहा है, थोड़े दिनों के बाद निकाला है। ये लगाम लगा हुआ है इसे, फिर भी इसे इस लगाम का कोई परवाह नहीं है इसे। ये वीडियो थोड़ी सी हिल रही है क्योंकि बच्चे ने उठाया हुआ था मोबाइल। अभी घर जाने का इसका बिल्कुल मूड नहीं था। अभी थोड़ा जब बुर्श खरगला ऐसे करूंगा अंदर बांध के, क्योंकि इसे पिछाड़ लाजमी डालनी पड़ती है जब इसे बुर्श खरगलाव करना पड़ता है।